Hello students, today I am going to explain chapter 9 from your English literature book, that is Karate Parrot. Dear students, if you want to enjoy the story, open your book at page number 109 and read along me so that you can understand better. Okay, let us start. Sunil shuffled across the pavement on his crutches and approached Moby's Cafe on Church Street. Here we are going to understand that Sunil is the hero or the main character of the story. And where is the story scene is opening? The scene is opening in a cafe, and the name of the cafe is Moby's Cafe, and it is placed on Church Street. The door swung open automatically as he reached the entrance, and Sunil made his way slowly into the large room. The door of the cafe opened automatically. That means it needed no manual help. Bina kisi man ke help ke wo door automatically open ho jata hai. Aur Sunil us cafe mein dheere se enter kar leta hai. Anil and Bala were sitting in their usual seats by the window overlooking the street. They had seen Sunil make his way unsteadily across the pavement. So they rose to welcome him when he entered the cafe. अनिल और बाला उसके टू अदर फ्रेंड्स हैं जो कि अपनी यूजुअल सीट्स पर बैठे हैं. सो अप टू हेयर वी हैव अंडरस्टूड सुनील अनिल एंड बाला आर द थ्री बेस्ट फ्रेंड्स एंड दे यूज टू कम टू कैफ़े इन ऑर्डर टू मीट देयर. ये तीनों अक्सर कैफ़े में आकर कॉफ़ी साथ में पीते हैं और अपनी चीज़ें डिस्कस करते हैं. दे सीम टू बी रियल फ्रेंड्स. सुनील और बाला ने देखा कि सुनील वहाँ से कैफ़े की तरफ एंट्री कर रहा है पेमेंट से होते हुए, और वो दोनों उसको वेलकम करने के लिए अपनी सीट से थोड़ा सा राइज होते हैं और सुनील कैफ़े में एंटर करता है. गुडनेस मी, एक्सक्लेम्ड बाला एज सुनील अप्रोच द टेबल. व्हाट ऑन अर्थ हैव यू बीन अप टू? सुनील कहता है वाओ. सुनील से बाला बोलता है वाओ व्हाट हैपेंड, तुम कहाँ थे इतने दिनों, कहाँ गायब हो गए थे? बीन किकिंग द कैट, जोक्ड अनिल. अच्छा लगता है कैट को किक कर रहे थे. अनिल इज जोकिंग एट सुनील. सुनील हीव्ड हिमसेल्फ अप टू एन एम्प्टी चेयर एंड लेट द क्रचेस फॉल टू द फ्लोर. ओके, नाउ यू माइट बी वंडरिंग व्हाट द वर्ड क्रचेस मीन्स. डियर स्टूडेंट्स, क्रचेस मीन्स द हेल्पिंग स्टिक विच अ लेम पर्सन यूजेस टू वॉक विद. एक पैर से जो डिसेबल पर्सन होता है वो जो यूज़ करता है हेल्प के लिए, दैट इज़ कॉल्ड क्रचेज. हिंदी में हम उसको बैसाखी भी बोलते हैं. एज यू कैन सी इन द पिक्चर. यू विल नेवर बिलीव वॉट हैपन टू मी, साइड सुनील एज ई सैंक विद रिलीफ इन टू द चेयर. और वो अपनी दुख भरी कहानी सुनाने के लिए, ही इज टेकिंग अ डीप ब्रीथ एंड ही इज साइंग विद ग्रीफ. दुख से वो बहुत उदास लग रहा है और वो अपनी सीट पर धीरे से बैठ जाता है. एंड ही इज जस्ट फीलिंग रिलीफ वाइल सिटिंग इन फ्रंट ऑफ हिज फ्रेंड्स. इट्स अ लॉन्ग स्टोरी सो यू हैड बेटर ऑर्डर्ड मी एन एक्सप्रेसो फर्स्ट. सुनील बोलता है मेरी स्टोरी बहुत लंबी है तो पहले आप मेरे लिए एक्सप्रेसो कॉफी ऑर्डर कर लो सो दैट यू कैन एन्जॉय द स्टोरी एंड आई कैन एन्जॉय द कॉफ़ी. डियर स्टूडेंट्स, एक्सप्रेसो कॉफ़ी मीन्स अ कॉफ़ी दैट इज पास्ड थ्रू अ मशीन ऑन टू द कॉफ़ी बीन्स टू मेक इट मोर स्ट्रॉन्ग एंड गुड टू टेस्ट एट. वी वर वंडरिंग वेयर यू हैड टू गॉट टू, सेड बाला. वी थॉट यू हैड फाउंड सम अदर कैफे टू गो टू, एडेड अनिल. बाला ने बोला वी वर वंडरिंग दैट वेयर हैव यू गॉट टू. I think you have got some other place to go to, and we thought that you have found some other cafe. Anil bhi bola, haan mujhe laga ki tumko koi aur cafe mil gaya jahan aap jakar ke coffee peene lage ho. A waiter was summoned to, and Sunil coffee was ordered. Well, tell us then, exclaimed Bala. Aur fir unhone kya kiya, they summoned the waiter. Summoned means called upon, and a Sunil's coffee was ordered and tell us then, exclaimed Bala. Now Bala is getting very curious to listen to the story, so he is saying, abhi aap story sunaiye. Yes, what is this incredible story you have to tell us, asked Anil. Anil puchta hai, ye kaisi incredible story hai, kaun si impossible story hai jo hum believe nahi kar sakte. You won't believe it, said Sunil, but it is all perfectly true. Haan, tum usko sunoge to believe nahi karoge, but it is perfectly true.
It is really very true. The waiter arrived with a steaming cup of espresso and placed it on the table in front of Sunil. Or waiter wahan par steaming cup of espresso leke aata. Steaming means very hot. That is, the steam is just flying over to. जैसे नहीं कप से गरम कप से धुआं निकलता है उस टाइप से एंड ऑन द टेबल इन फ्रंट ऑफ सुनील वो रख देता है. ही लुक्ड क्यूरियसली एट सुनील्स फुट विच वॉज इन प्लास्टर. और वेटर जो है सुनील के पैर की तरफ देख रहा है जिसमें प्लास्टर लगा हुआ है. व्हेन द वेटर हैड गॉन सुनील हेल्प्ड हिमसेल्फ टू शुगर एंड स्टिर्ड द कॉफी. ही गेज्ड आउट ऑफ द विंडो एट द पीपल पासिंग बाय आउटसाइड. जब वेटर चला गया तो सुनील ने अपने आप को हेल्प किया और उसमें शुगर डाली और कॉफ़ी को स्टिर किया. स्टिर मीन्स टू मूव द स्पून इनसाइड द कॉफ़ी कप सो दैट ऑल द शुगर इज डिजॉल्व. शुगर को डिजॉल्व करने के लिए हम स्पून से उसको स्टिर करते हैं. ही गेज्ड आउट ऑफ द विंडो एट द पीपल पासिंग बाय आउटसाइड. और विंडो से बाहर जो लोग गुजर रहे थे उनको देख रहा था. कम ऑन अर्ज्ड अनिल व्हाट हैपेंड. अनिल उससे रिक्वेस्ट करता है बताओ बताओ क्या हुआ. सुनील टुक अ सिप ऑफ कॉफ़ी विप्ड हिज माउथ एंड स्माइल्ड. सुनील ने कॉफ़ी का एक सिप लिया. सिप मीन्स अ ड्राउट ऑफ कॉफ़ी. एक घूंट कॉफ़ी पीकर अपने माउथ को वाइप करता है और स्माइल करके बोलता है. वेल ही बिगेन ऑन वेन्सडे आई वॉज फाइन बट ऑन थर्सडे आई एंडेड अप विद दिस ब्रोकन फूट. वेन्सडे को मैं बिल्कुल ठीक ठाक था और थर्सडे को ही मेरा ये पैर टूट गया. सुनील स्टक आउट ऑफ हिज फुट फॉर हिज फ्रेंड्स टू गेट अ गुड लुक. सुनील अपने पैर को बाहर निकाल के दिखा रहा है सो दैट उसके फ्रेंड्स उसको देख सकें कि उसके पैर में प्लास्टर लगा है. इट ऑल स्टार्टेड व्हेन माय वाइफ डिसाइडेड टू गेट अ पेट. और ये सब कहानी कब से शुरू हुई है. जब मेरे वाइफ ने डिसाइड किया कि उसको पेट चाहिए. पेट यू नो पेट इज अ एनिमल और सम बर्ड विच वी कीप एट होम फॉर अम्यूजमेंट फॉर एंटरटेनमेंट. Continued Sunil and then he settled comfortably in his chair to tell them a story. और फिर वो अपने चेयर में आराम से सेटल हो जाता है. सेटल मीन्स एडजस्ट होकर के बैठ जाता है और उनको अपनी स्टोरी सुनाने शुरू कर देता है. Now Sunil is starting his story. Sunil's story. As you know, Sushmita has always wanted a pet. She has begged me for months to get a dog or a cat to keep her company. वो बता रहा है कि तुम सबको तो पता ही है सुष्मिता जो मेरी वाइफ है वो हमेशा एक पेट चाहती थी. बिकॉज शी वॉन्ट बट शी वॉन्टेड अ डॉग और अ कैट टू कीप हर कंपनी सो दैट शी डिड नॉट फील लोनली. उसको अकेला फील ना हो इसलिए उसने कहा था कि मुझे एक कैट या एक डॉग चाहिए. बट द प्रॉब्लम इज वी लिव इन अ फ्लैट. लेकिन प्रॉब्लम क्या है हम लोग एक फ्लैट में रहते हैं. आई हैव ऑलवेज फेल्ट इट इज़ नॉट फेयर ऑन अ डॉग और अ कैट टू बी इम्प्रिजेंट इन अ फ्लैट ऑन द सिक्स फ्लोर ऑफ अ अपार्टमेंट बिल्डिंग. लेकिन मुझे हमेशा लगता था कि डॉग और कैट को एक सिक्स्थ फ्लोर पर एक अपार्टमेंट में कैद करके रखना अच्छा नहीं है. इम्प्रिजन मीन्स समवन व्हेन समवन इज़ नॉट अलाउड टू गो आउट दैट इज़ कॉल्ड इम्प्रिजेंट. डॉग्स नीड ओपन स्पेसेस एंड कैट्स नीड टू गो कम एंड गो एज दे प्लीज. पता है डॉग्स को खुली जगह चाहिए होती रहने के लिए और इवन कैट्स को भी आने जाने के लिए कोई जगह चाहिए होती कि वो कभी जाएँ तो चाहें तो जा सकें. अदर वेन एवर दे लाइक दे कैन कम इनसाइड. अ फ्लैट इज सर्टेनली नॉट अ सूटेबल प्लेस फॉर देम इन माई ओपिनियन. और मेरे ओपिनियन में एक कैट और डॉग के लिए एक फ्लैट सूटेबल जगह नहीं होती है. दे नीड समथिंग ओपन स्पेस. वेल सुष्मिता एग्रीड विद मी इन द एंड बट लास्ट वीक शी वेंट अलॉन्ग टू द पेट शॉप ऑन द कॉर्नर ऑफ जीटी रोड एंड फ्लावर स्ट्रीट. सुष्मिता मेरी बात से मान गई थी लेकिन लास्ट वीक वो जीटी रोड पर जो फ्लावर स्ट्रीट है वहाँ पर जो पेट शॉप है जिसको तुम लोग भी जानते हो ना यू नो द प्लेस बिसाइड द मिल्क डिपो. मिल्क डिपो के साथ में जो जगह है पेट शॉप वहाँ पहुँच. शी डिसाइडेड दैट इफ शी कुड नॉट हैव अ डॉग और अ कैट शी वॉज गोइंग टू सी वॉट एल्स दे कैन हैड इन द शॉप. She felt she had to have some sort of pet around. उसको लगा कि dog cat नहीं ले सकते तो कोई और pet तो हम ले ही सकते हैं वहाँ आसपास देखकर. We can decide. The children have all grown up now and left home. So she feels a little lonely. Especially when I am in here most of the time with you too. अभी हुआ क्या है हमारे जो दोनों बच्चे हैं वो बड़े हो गए हैं और वो दोनों घर से बाहर चले गए हैं तो शी इज़ फीलिंग अ लिटिल लोनली. उसको कुछ अकेलापन लगता है और स्पेशली जब मैं तुम लोगों के साथ यहाँ अपना समय बिताता हूँ इन दैट टाइम शी इज़ फीलिंग वेरी लोनली. इसीलिए वो उस पेट शॉप से कोई ना कोई पेट लेने के लिए निकल जाती है. रिमेनिंग स्टोरी टू बी कंटिन्यूड इन द नेक्स्ट पार्ट. टिल देन थैंक्स फॉर वॉचिंग. Please like, share and subscribe my channel.